यह लड़की इस लड़के के ऊपर तलवार से हमला करती, पर लड़के को कुछ नहीं होता क्योंकि उसके घर में जादुई कवच लगा था। अचानक से इस लड़की के ऊपर लाखों तलवारों से हमला होता है। लड़की बहुत घबरा जाती है और जादुई तलवार से बच नहीं पाती और घायल होकर नीचे गिर जाती है। अब लड़की इस घर में आसानी से पहुंच चुकी। लड़कियां अपनी शक्तियों से जैसे ही इस लड़के पर हमला करती हैं, लड़का अपने हाथ से ही उसको रोक दे। लड़की सोच में पड़ जाती है कि उसके साथ क्या हो रहा है। लड़की को समझ में आ जाता है कि यह मायावी घर है चालक। लड़की इस लड़के को अपने सेनापति से लड़ने के लिए चुनौती देती है। तभी यह लड़का उसकी शर्तों को स्वीकार कर लेता है और भगवान को प्रणाम करता है। लड़का जैसे ही उसके राजमहल में पहुंचता है, तभी सेनापति उसके सामने अजीब तरह से काला दिखने लगता है और उसको लड़ने के लिए चुनौती देता है। सेनापति जैसे ही उसे पर वार करता है, लड़का गुस्से में आकर उसके गाल पर एक थप्पड़ लगा देता है। सेनापति गिरकर घायल हो जाता है। दोस्तों, इसका पार्ट 2 देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।